सबसे पहले आपको कैपकट को ओपन कर लेना, फिर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद वीडियो सेलेक्ट करनी है। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद वीडियो पर क्लिक करें, फिर स्प्लिट पर क्लिक करें। इसका एक छोटा क्लिप लें। इस प्रकार छोटे छोटे क्लिप्स कर लेने हैं, जिसके बस यहाँ क्लिक करें। फिर आपको इस इफेक्ट पर क्लिक करना है, फिर ऊपर डन पर क्लिक करना। आपका इफेक्ट लग जाएगा। अब आपको बैक जाना है। बैक आने के बाद नीचे दिख रहा होगा ऑडियो पर क्लिक करें, फिर यहाँ साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक करें। फिर आपको यहाँ से आपकी वीडियो के अकॉर्डिंग इफेक्ट ले लेना है। अब आपकी वीडियो पूरी हो जाएगी। आप टेक्स्ट में भी कर सकते हो। सब्सक्राइब भी करके जाना।